हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F34 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ना कभी भी स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना है क्या है। सबसे पहले तो आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला जो पावर बटन है इसे आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा। ठीक है, इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है ना, तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती थी कि हमारा मोबाइल फोन जो है हैंग करता है, मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की जो प्रॉब्लम होती है वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको है ना अगला काम करना है कि आप देखिए, आपके फोन का जो अगर ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो आपको अपने मोबाइल फोन के ब्लूटूथ को बंद करके रखना है। और ये भी आपको चेक करना है कहीं आपके मोबाइल फोन का जो एयरप्लेन मोड होता है ना, एयरप्लेन मोड, फ्लाइट मोड, अगर ये आपका चालू है तो इसे भी आपको बंद करना है। और ये भी आपको चेक करना है कि आपका मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो आपको अपने फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। ठीक है ना, ये जो दो तीन सेटिंग मैंने आपको बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। इन तीनों सेटिंग को आपको बंद करके रखना है। इन्हें आपको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी समय इन्हें आप बंद करके रखना है। ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते ना, तो हमारे फोन के सॉफ्टवेयर जो है अपडेट ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लग जाती हैं। तो आपके मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। ठीक है, इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। आपको है ना इस वाले पेज पे ये डाउनलोड इंस्टॉल का ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों आपको अगला काम ये करना है। देखिए, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि हमारे फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। ठीक है ना, तो मोबाइल फोन के स्पीकर को आपको हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं, स्पीकर खराब हो सकता है पूरी तरीके से। तो आपको हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को रीसेट कर देना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। ठीक है, फोन को रीसेट करने के लिए आप फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ना नीचे की साइड ये फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।